हेलो दोस्तों, तो आज हम जा रहे हैं किसी काम से हरिद्वार रानीपुर। तो अभी मैंने स्कूटी मंगा ली है भैया से, जो हमारे होटल के भैया हैं। तो अब चलते हैं, मिलते हैं भैया से। वो नीचे खड़े हैं, ये थोड़ा ज़्यादा ऊपर है, हाइट पे बहुत ज़्यादा है हमारा होटल, पर ये बहुत अच्छा होम स्टे है। इससे बेस्ट पूरे ऋषिकेश में नहीं मिलेगा आपको। प्राइस के मामले में, उस फैसिलिटी के मामले में बहुत अच्छा है ये। आप ये भी भाई, वो गौतम भैया ने भेजा। हेलमेट है इसके अंदर? ये स्कूटी है, ये लेके कहाँ गए? आई थिंक मोड़ के लेके आए। पेट्रोल पंप वैसे कहाँ नियर बाय पड़ेगा या? रामझूला पार। अच्छा, रामझूला पार, ठीक है, थैंक यू। बार जो नया वाला ब्रिज है ना, उसको क्रॉस करके निकल जाना, वहाँ से सामने पेट्रोल पंप भी वीकेंड पे ज़्यादा भीड़ है यहाँ। और साइकिल भी मिलती है भैया आपके पास? ये साइकिल तो अभी पहले थी, अब नहीं। अच्छा, साइकिल चोरी होने का डर है? ना चोरी वोरी का तो ऐसा कुछ है नहीं। हाँ। अब साल में एक बार जा रही है साइकिल, तो पड़े पड़े तो जंग खाएगी। हाँ, वो तो है। सोच तो रहेगी सीजनेबल में उठाएंगे गाड़ियाँ, फिर रखेंगे साइकिल, सीजनेबल टाइम में रखेंगे। अच्छा, कार वगैरह भी देते हो? कार भैया हमारा वो से नहीं है, सेल्फ ड्राइव नहीं है हमारे पास कार में। अच्छा, कार सेल्फ ड्राइव नहीं, जैसे कोई थार वार ले तो मतलब नहीं। एक साइड में। और ड्राइवर साथ लेना हो तो आपके, अगर ड्राइवर साथ हो? ड्राइवर हमारा ड्राइवर ही जाएगा आपको लेके ना, जहाँ भी आपको जाना है। ऐसा भाई, ऐसा कोई प्लेस जो टूरिज्म कमी जाए। तो अभी हम हरिद्वार जा रहे हैं, रायपुर के लिए, रानीपुर बैंक में मेरे को काम है, तो उस बैंक के काम के लिए मैं रानीपुर जा रहा हूँ। छुट्टी नहीं है, सफ़र का मजा लेते हैं।
रानीपुर चौक यही है। HDFC बैंक कहाँ पड़ेगा? धन्यवाद। ये हरिद्वार है, रानीपुर के पास, जो मैं आया था काम से। तो ये गंगा है, यहाँ पे स्नान करेंगे छोटा सा, और अच्छा प्लेस है रानीपुर, मतलब गंगा हरिद्वार में ही है ये रानीपुर। ये पूरा तट है, लेफ्ट साइड में तट हरिद्वार है। चलिए विशाल लेते हैं। ये है स्वामी विवेकानंद घाट, यहाँ पे भी आप नहा सकते हैं, बहुत अच्छा प्लेस है। वो खाली बहुत है, अगर आप हरिद्वार में जाते हैं तो आपको भीड़ बहुत मिलती है, यहाँ पे ये खाली पड़ा हुआ है। ये हरिद्वार से थोड़ा दिल्ली की तरफ आते हैं तो वहीं पड़ता है, तो हरिद्वार में ये बिल्कुल ही 1 किलोमीटर में है बस। तो बहुत अच्छा प्लेस है यार, राय डुबकी मारिए। तो अब चलते हैं वापस अपने दोस्तों का, तो हमारा होटल मिल जाएगा, हमारा काम भी हो गया है बैंक वाला। अच्छा सफर रहा आज का। व्लॉग यहीं ख़त्म होता है दोस्तों। नेक्स्ट व्लॉग में देखिए मैं होटल पहुंच के नेक्स्ट डेस्टिनेशन पे कहाँ गया।